दोस्तों यह बंदा पुराने खंजर को बिल्कुल नया जैसे चमका के दिखाने वाला है। तो देखो आप कैसे यह बंदा करता है। पहले तो यहाँ पर इसका छतरी के जर को निकाल लेता है। जर को निकालने के बाद में इसके बाकी पार्टों को यह बंदा तोड़ने लगता है। और अब देखो उसको केमिकल के अंदर डाल देता है। इसके छतरी के यह बंदा साफ सफाई करने लगता है। साफ सफाई करने के बाद इसके ऊपर यह बंदा शाइनिंग देने लगता है। उसने पूरी शाइनिंग का काम कंप्लीट कर रहा है। कृपया यार हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अब देखो यहाँ पर सारा शाइनिंग का काम कंप्लीट होने के बाद में इसके ऊपर अच्छी तरीके यह बंदा लकड़ी को चिपकाने वाला है। तो देखो किस प्रकार यह बंदा इसकी अच्छी तरीके कटिंग कर रहा है। उसके ऊपर भी यह बंदा शाइनिंग दे रहा है। और अब हमारा खंजर बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें।